खबर राजस्थान के ब्यावर जिले के बरग्राम से है, जहां पर बरग्राम में फतेह खेड़ा निवासी बलवीर सिंह पुत्र हुक्म सिंह का अग्निवीर में चयन होने के बाद एओसी सिकंदराबाद में 6 महीने की ट्रेनिंग पूरी करके शनिवार को घर लौटने के दौरान बरग्राम के मुख्य बस स्टैंड पर बर सरपंच महेंद्र चौहान सहित ग्रामीणों के द्वारा माला व साफा पहनाकर जोरदार स्वागत किया गया। इस दौरान बर सरपंच महेंद्र चौहान, मुकेश पहलवान, जितेंद्र सिंह फौजी, चेतन चौहान, गौरव रावत, सीताराम कुलदीप सिंह, रुद्र प्रताप सैनी, राहुल भाटी इत्यादि ग्रामीण मौजूद रहे। वहीं बलवीर सिंह के घर पहुंचने पर परिवारजनों के द्वारा ढोल ढमाके के साथ राजस्थानी परंपरा के अनुसार स्वागत किया गया।